तो दोस्तों इंट्रो तो आपने देख ही लिया होगा कि आज मैं किस बस के बारे में बताने वाला हूँ। तो आज होगी बात स्कैनिया के बारे में। एचआरटीसी को जो स्कैनिया आई है कि क्या इसकी पावर है, क्या इसकी माइलेज है, क्या इसकी टॉप स्पीड है और इंजन के बारे में। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको इसके डिज़ाइन के बारे में बताता हूँ। तो आप सभी ने मैक्सिमम लोगों ने देखा ही होगा मेरे ख्याल से। तो इसका जो डिज़ाइन है थोड़ा स्क्वायर टाइप में आता है और ये कंपनी जो फाउंड हुई थी तकरीबन 1891 स्वीडन में मलामो नामक जगह पे हुई थी। और इसके अगर मैं लोगो के बारे में बात करूं तो इसका जो लोगो है काफ़ी यूनिक टाइप है, कुछ इस तरीके से दिखता है। एंड स्कैनिया की बसेस बहुत ही डिफरेंट वेरिएंट टाइप से आती हैं। लाइक अगर मैं कुछ एग्जांपल बताऊं तो 12 मीटर हो गया, 13.5 मीटर हो गया एंड 14.5 मीटर हो गया। लाइक आपने सुना भी होगा B8R, B9R, B11R। अब इनमें डिफरेंस क्या होता है ये मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें जो है इसकी ब्रीफ कर देता हूँ। लाइक अगर मैं इसके विंडशील्ड की बात करूँ तो इसकी एक विंडशील्ड जो होती है, अगर मैं कॉस्ट की बात करूँ तो 45 to 50,000 की एक विंडशील्ड आती है। एंड ये हर सीज़न में अप्लाइड होती है। लाइक अगर विंटर सीज़न हो, समर सीज़न हो, रेनी सीज़न हो। और कुछ सेंसर्स भी लगे होते हैं इसमें। लाइक समर सेंसर हो गया, हीट को एब्जॉर्ब करने वाला सेंसर हो गया। लाइक अगर आपने नॉर्मल जो विंडशील्ड होती है लाइक कार की, बसेस की, तो उसमें हीट के साथ साथ अल्ट्रा वायलेंट रेज भी अंदर आ जाती हैं। लेकिन इसमें बहुत उल्टा है। इसमें उल्टा इसलिए कि सनलाइट तो अंदर, उसको तो चलो कोई रोक नहीं सकता, लेकिन हीट एब्जॉर्बर काफ़ी अच्छा काम करता है इसमें। लाइक हीट को अंदर नहीं आने देता है। हेडलाइट्स की बात करूँ दोस्तों तो इसकी जो हेडलाइट्स हैं डिफरेंट वेरिएंट में आती है। ये भी लाइक मल्टी एक्सल हो गया, स्पाइडर हेडलाइट्स हो गया। मल्टी एक्सल कुछ इस तरीके का दिखता है और स्पाइडर की हेडलाइट्स आपको मैंने आई थिंक वीडियो जो वोल्वो की वीडियो थी उसमें बताया था कि जो स्पाइडर की हेडलाइट्स होती हैं वो उनका नाइट विजन कैसा होता है, ठीक है। तो अब मैं फॉग लैंप्स की बात करूँ तो इसका जो फॉग लैंप्स होते हैं किसी बसेस में प्री इंस्टॉल्ड भी आते हैं और अगर किसी में नहीं आए तो पोस्ट इंस्टॉलेशन भी करनी पड़ती है, मतलब बाद में भी उसको इंस्टॉल हम करवा सकते हैं। बाकी अब मैं बात करता हूँ कि इसका जो मल्टी एक्सल हेडलाइट है उसका नाइट विजन कैसा होता है। तो उसका जो नाइट विजन कुछ इस तरीके का होता है, मैं दिखाता हूँ आपको वीडियो में। दोस्तों स्पीड की बात करूँ तो आप खुद ही देख लो स्पीड। सो दोस्तों अब बात करते हैं सबसे मेन पॉइंट इंजन के बारे में। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं, जो कि स्कैनिया की सिटी वाइड वाली बसेस थी काफ़ी कम हो गई हैं। उसकी जगह पे स्कैनिया मेट्रो लिंक आई है, बेसिकली कर्नाटका से हायर हुई हैं। ये भी एक रीज़न था कि क्यों कम हो गई, क्या रीज़न था। तो ये रीज़न आपको मैं वीडियो के एंड में बताऊँगा। अभी फ़िलहाल आपको मैं इंजन के बारे में बताता हूँ। तो बेसिकली इसका 5 सिलेंडर डीजल इंजन है जो कि 9 लीटर का है। 9 लीटर मीन्स 9000 सीसी का इसका इंजन है जो कि 310 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है। टॉर्क की बात करूं इसकी तो टॉर्क है इसकी 1600 न्यूटन मीटर की टॉर्क है, जो कि 1900 आरपीएम 1900 राउंड पर मिनट पे 1600 न्यूटन पर मिनट की टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूं सेफ्टी पर्पस के लिए तो इसमें आपको एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम मिलता है ESP एंड इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकिंग सोर्स मिलता है, या आप इसको इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकिंग फोर्स भी कह सकते हो EBF।
सो बेसिकली अब एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम क्या होता है आप सबको पता ही है। अगर आपको ब्रीफ में जानना है तो आप मेरी वोलो वाली जो वीडियो थी वो देख सकते हो। एंड इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, अगर आप किसी भी टर्न पे कट कर रहे हो तो आपका जो व्हीकल है, आपका जो ट्रांसपोर्ट है वो खिसकता नहीं है। इंस्टेड अगर बाकी में अगर जिसमें ABS नहीं होता है, आप ये ब्रीफली देख सकते हो। मैंने वोलो वाली जो वीडियो थी उसमें बताया हुआ है काफ़ी अच्छे से। डिस्क ब्रेक होती है इसमें। एंड इसमें जो सबसे खास बात अब मैं आपको बताता हूँ वो होती है इसमें EBF, या आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकिंग फोर्स। अब ये क्या होती है मैं आपको थोड़ा सा इसमें ब्रीफ करता हूँ। फॉर एग्जांपल आप ट्रैवल कर रहे हो स्कैनिया की कोई बस में जिसमें EBF लगा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकिंग फोर्स। तो मान लो अगर पीछे ज़्यादा लोड है, अगर पीछे ज़्यादा पैसेंजर्स बैठे हुए हैं इंस्टेड ऑफ फ्रंट, अगर फ्रंट में कम है, तो ये सिग्नल भेजता है सेंसर के थ्रू। तो जो सेंसर है वो ऑटोमेटिकली पता लगा लेता है कि पीछे ज़्यादा पैसेंजर है, पीछे ज़्यादा लोड है, तो ऑटोमेटिकली जो पीछे का ब्रेकिंग फोर्स है उसको बढ़ा देता है। तो जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, स्पीड सेंसर लगा हुआ है, ब्रेक सिलेंडर लगा हुआ है एंड स्पीड यूनिट लगी हुई है। तो जैसे मैं भी बता रहा था कि अगर पीछे ज़्यादा लोड है, अब फॉर एग्जांपल आगे ज़्यादा लोड है, तो इसमें जो स्पीड सेंसर है तो वो आगे सिग्नल भेज देगा कि हाँ आगे ज़्यादा लोड है। तो इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकिंग फोर्स जो है वो आगे वाले मतलब जो फ्रंट एक्सल होते हैं वहाँ पे ज़्यादा लगेगी, वहाँ पे जो ब्रेकिंग फोर्स है वो बढ़ जाएगी। पता नहीं मैं आपको बात समझा पा रहा हूँ या नहीं समझा रहा, पर आप कमेंट एक बार करना कि हाँ भाई बात समझ में आ गई। सो दोस्तों अब बात करते हैं टायर्स के बारे में। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के टायर्स यूज़ होते हैं जो कि डबल कोटिंग के होते हैं। एंड व्हील बेस की बात करूँ 12 मीटर वाली में, 12 मीटर की जो स्कैनिया है उसमें तकरीबन 6000 का व्हील बेस रहता है। एंड काफ़ी अच्छी क्वालिटी के टायर्स होते हैं, लेकिन वोल्वो से हल्के से छोटे रहते हैं, हल्के से, ज़्यादा नहीं, हल्के से छोटे रहते हैं। आप जब देखोगे तो आपको दिख जाएगा वो ना। अब बात करते हैं इंटीरियर के बारे में। तो इसका जो इंटीरियर है काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी हाई क्लास है, लग्जीरियस इसका इंटीरियर है। बाकी इसमें टिल्टिंग सीट्स, एयर कंडीशन, वातानुकूल आपको इसमें मिलता है। और बाकी स्टेयरिंग की बात करूं तो इसमें आपको पावर स्टेयरिंग ऑब्वियसली बात है, पावर स्टेयरिंग मिलता है। और एक और चीज़ मिलती है आपको, हिल होल्ड। हिल होल्ड क्या होता है अब ये तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। अगर मान लो हिली एरियाज़ में जैसे चलती है स्कैनिया, तो मान लो अगर वो चढ़ाई पे रुक गई, ठीक है, तो बाकी बसेस हल्का सा पीछे होती हैं, लेकिन हिल्ड होल्ड ये आपकी बस को वहाँ पे होल्ड कर लेता है। तो ये काफ़ी अच्छा मतलब एक फ़ीचर जो डिफरेंट बनाता है स्कैनिया को, वो चीज़ इसमें ऐड है। एंड बाकी बात करूँ मैं इसके सेफ्टी पर्पस की, तो आपको यहाँ पे हर एक सीट में इमरजेंसी एग्जिट मिल जाएगा ना। अब हम बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है तकरीबन जो हमारे पास जो बसेस हैं HRTC की, उसका जो प्राइस है मैं बेसिकली राउंड फिगर बताऊँ तो 90 to 95 लाख तक है। एंड बेसिकली अगर इसमें लीस्ट प्राइस की बात करूँ तो स्कैनिया की जो लीस्ट प्राइस वाली बस आती है वो आती है तकरीबन आई थिंक 75 से 80 लाख की, सबसे कम। एंड सबसे महंगी जो आती है वो आती है तकरीबन 1.75 करोड़, 1.75 करोड़, 1.75 करोड़ की एक बस, जो सबसे महंगी है। सो दोस्तों अब बात करते हैं कि इंडिया में स्कैनिया की बसेस कम क्यों हो गई हैं। कम हो गई हैं या आप ये बोल सकते हो कि बंद हो गई हैं। बंद इसलिए हुई हैं कि क्योंकि इंडिया से काफ़ी कंप्लेंट्स आ रही थी कि बस में काफ़ी वाइब्रेशंस हो रही हैं, क्योंकि इसका जो डिज़ाइन है थोड़ा स्क्वायर टाइप है, तो काफ़ी वाइब्रेशंस की कंप्लेंट्स आ रही थी। तो स्कैनिया अपना नाम ख़राब नहीं करना चाहती, तो उन्होंने स्कैनिया की बसेस इंडिया में एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया। तकरीबन आई थिंक मेरे ख्याल से 1200 बसेस हैं ऑल ओवर द इंडिया, स्कैनिया की 1200 बसेस हैं। एंड हिमाचल में आई डोंट नो कितनी हैं, लेकिन अगर किसी को पता है तो कमेंट करिएगा कि कितनी हैं, मुझे नहीं पता। लेकिन जो मेन बात थी यही थी कि काफ़ी वाइब्रेशंस आ रही थी, तो एट द एंड उनकी इमेज ख़राब हो रही थी, तो उन्होंने प्रोडक्शन बंद कर दिया। हाँ, लेकिन आई थिंक मार्च में MG ग्रुप के साथ स्कैनिया का टाइप होगा, तो MG ग्रुप उस हिसाब से डिज़ाइन करेंगे ताकि ये जो वाइब्रेशंस आ रही हैं वो ना आएँ। तो यही रीज़न था कि स्कैनिया इंडिया में क्यों बंद हो गया, क्या रीज़न था उसके पीछे। सो मार्च में MG ग्रुप के साथ टाइप करके न्यू बसेस आएंगी। लेट्स सी, देखते हैं कैसी होती हैं। दोस्तों इसका जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है, एक बारी में कितना लीटर डीजल इसमें आ सकता है, तो वो इसमें आता है 600 से 650 लीटर, 600 to 650 लीटर। वहीं अगर मैं इसकी ऑन एन एवरेज की बात करूं तो इसकी जो एवरेज है आप सुनकर हैरान रह जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ है इसकी 3.5 से 4 kmpl।
अब सबसे लास्ट में आता है इसका सस्पेंशन सिस्टम। तो इसका जो सस्पेंशन सिस्टम है बेसिकली एज यूजुअल वोल्वो की तरह इसका एयर सस्पेंशन सिस्टम होता है, काफ़ी कंफर्ट प्रोवाइड करता है। नाउ अब बात करते हैं जो मैं सबसे लास्ट में बता रहा था कि मैं सबसे लास्ट में बताऊंगा कि बेसिकली जो स्कैनिया के डिफरेंट वेरिएंट्स आते हैं, डिफरेंट टाइप्स आते हैं। एक होता है 12 मीटर का, एक होता है 13.7 मीटर का और एक होता है आपका 14.5 मीटर का। लाइक आपने सुना भी होगा B8R, B9R एंड B11R। तो तीनों में डिफरेंस क्या है तो वो मैं आपको भी बताता हूँ। सी ये जो आप देख रहे हैं ये आपकी B8R, इसमें कोई एक्स्ट्रा एक्सल नहीं लगा होता है और इसकी जो लेंथ होती है वो होती है 12 मीटर, इसलिए इसको 12 मीटर B8R बोलते हैं। अब दिखाता हूँ आपको मैं B9R। सी ये है आपकी B9R, इसमें एक्स्ट्रा एक्सल लगा होता है और एक्स्ट्रा एक्सल जो लगा होता है रियर एक्सल के आगे लगा होता है, पीछे नहीं आगे लगा होता है, इसलिए इसको B9R बोलते हैं। अब मैं दिखाता हूँ आपको B11R। तो ये है आपकी B11R, इसमें जो एक्स्ट्रा एक्सल लगा है रियर एक्सल के पीछे लगा हुआ है, आगे नहीं पीछे। B9R में आगे लगा होता है और इसकी जो लेंथ होती है वो होती है आपकी 14.5 और B9R की जो लेंथ होती है वो होती है आपकी 13.7। सो ये होता है इन तीनों में डिफरेंस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नाउ अब बात करते हैं कि हमारे पास हिमाचल में हमारे पास 14.5 या 13.5 की B9R और B11R क्यों नहीं है। तो सिंपल सा उसका एक आंसर है, हमारे यहाँ कट बहुत होते हैं हिलियर एरियाज में, तो वहाँ पे मुड़ नहीं पाएगी वो, तो इसलिए हमारे पास 12 मीटर की होती है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नाउ अब बहुत सारे लोगों के मन में ये भी डाउट आ रहा होगा कि यार ये जो एक्स्ट्रा एक्सल लगाया होता है ये बस ऐसे ही लगाया होता है या सिर्फ कंफर्ट, जर्नी को कंफर्ट बनाने के लिए लगाया होता है, या क्या मतलब होता है इसका। तो मैं आपको बता दूं जो 13.7 और 14.5 मीटर की बस होती है उसको मोड़ना बहुत डिफिकल्ट होता है, तो उसको मोड़ने के लिए एक्सल लगाया जाता है और ये एक्सल मुड़ता भी है। मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में।